दूसरे वनडे मुकाबले में भी क्या बारिश रोमांच बिगाड़ देगी? तो बारिश आने पर कितने ओवर का मैच होगा, क्या है नियम, कब लगता है डीएलएस, वो मैं आपको समझाता हूं। पहला मुकाबला पर्थ में खेला गया जहां पर बारिश ने रोमांच किरकिरा कर दिया। पहले 49 ओवर का मुकाबला तय किया जाता है जब बारिश आती है, फिर 36 ओवर तक जाता है मुकाबला, धीरे धीरे करके और ओवर कटते हैं और अंत में जाके 26 ओवर का एक मैच हमें देखने को मिलता है। और फिर डीएलएस भी उसमें लगा दिया जाता है। 136 रन जो भारत ने बनाए थे वहाँ पे 131 रन हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें पर्थ वनडे मुकाबले में देखने को मिली। लेकिन अब एडिलेड में दूसरा वनडे मुकाबले और यहाँ पे भी बारिश अगर आती है तो फिर क्या होगा, कितने ओवर काटे जाएंगे, नियम क्या कहता है, इन सबको लेकर वो समझाता हूँ। दरअसल बारिश के चांसेस यहाँ पर पर्थ से ज़्यादा अभी नहीं दिख रहे, क्योंकि एडिलेड में मौसम खराब है, लेकिन इतना खराब नहीं कि बारिश के कारण मैच थोड़ा खराब होगा। इसके अलावा 23 अक्टूबर को 10 से 20% यानी कि मैच डे पर बारिश होने की संभावना है। पूरे दिन आसमान में बादल छाए रहेंगे, काले बादल रहेंगे, हल्का हल्का बूंदाबांदी हो सकती है, ड्रिजल हो सकता है, लेकिन यहाँ पे गेंदबाजों को ऐसे मदद मिल जाएगी। बीच बीच में थोड़ी बारिश हो सकती है। बारिश और हालातों को देखते हुए ओवर्स काटे जाएंगे। देखिए पर्थ में क्या हुआ, लगातार तेज बारिश हुई तो ओवर काटे गए। लेकिन एडिलेड में क्या होगा कि जब बारिश अगर तेज होती है, मैच रोका जाता है, कंडीशंस को देखा जाएगा, हालातों का जायजा लिया जाएगा, उसके बाद ओवर काटे जाएंगे अगर ज़रूरत पड़ती है तो। इसके अलावा अंपायर्स पर ही होता है ओवर्स काटने का फैसला। ऐसा नहीं है कि बारिश हो गई आधे घंटे तो 4 ओवर काट दो। अंपायर्स देखते हैं कि कितना वक्त खराब हुआ, कितना वक्त और लगेगा ग्राउंड सूखने में। इन सारी कैलकुलेशन के बाद जो है वो ओवर्स काटे जाते हैं। ओवर्स कटने पर डीएलएस का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जब ओवर काटे जाएंगे तो फिर डीएलएस के ज़रिए आगे का रिवाइज टोटल दिया जाता है। अब मान लीजिए कि पहली पारी पूरी हो जाती है, 50 ओवर में एक टीम जो है वो 350 रन बनाती है और